हेलो दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों हमारे पास ये साइनियो की हमारे पास एलईडी टीवी रिपेयर होने के लिए आई है, जो कि दोस्तों ये लोकल होती है। ठीक है, तो अभी मैं इसे आपको चला के दिखा देता हूँ। इसमें प्रॉब्लम क्या है, लगाने पर ही एकदम डिस्प्ले आती है और चली जाती है। तो उसका क्या मतलब हो सकता है? यहाँ पर रेड लाइट इंडिकेटर आ चुका है। अभी यहाँ पर स्टैंड बाय से रिलीज़ करते हैं बैक साइड से। ठीक है, तो बैक साइड से इसे रिलीज़ करके अभी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखो, स्मार्ट टीवी लिखा आता है फिर भी चला जाता है। ठीक है, यानी कि ऑन ऑफ प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, इसे अपनी एलईडी को ऑफ़ करना होगा और उसे पहले बैक साइड से खोल के, यानी कि इसका जो पीछे का बोर्ड होता है, यहाँ पर मैंने इसके सारे पेज ऐसे खोल रखे हैं आपको दिखाने के लिए। मैंने यहाँ पर जल्दी से, जिससे कि टाइम वेस्ट ना हो, इस वजह से खोल रखा है। तो यहाँ से इसका ये निकाल लेते हैं। ठीक है, प्लग इस बोर्ड के यहाँ से। ठीक है, तो बोर्ड के यहाँ से भैया मैंने प्लग निकाल लिया। अब मैं आपको क्या चेक कराऊंगा, सबसे पहले इस दिक्कत में क्या क्या चेक करना चाहिए वो मैं आपको इसमें वोल्टेज दिखाने वाला हूँ। तो इसमें वोल्टेज के लिए क्या करना होगा, आपको एक मल्टीमीटर लेना है और मल्टीमीटर से आपको ये वोल्टेज चेक करनी है। मल्टीमीटर चाहे आपके पास कोई सा भी हो। ठीक है, सबसे पहले हमें क्या चेक करना होता है, बैक लाइट पे वोल्टेज। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर एक मल्टीमीटर लिया और अभी मैं आपको इसे चालू करके दिखा देता हूँ। ठीक है, वोल्टेज चेक करनी है हमें। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने इसका ये प्लग, यानी कि इसकी डोरी हटा रखी थी, तो मैं इसे यहाँ पर लगा लेता हूँ दोबारा से। ठीक है, सावधानी से कर सकते हैं आप इस काम को। तो मैंने यहाँ पर दोस्तों इसे लगा दिया है। तो यहाँ पर इंडिकेटर आ भी चुका है, आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप ना बंद करे में भी वोल्टेज चेक कर सकते हैं। बंद करते हुए यानी कि बंद में भी कितने वोल्टेज है यहाँ पर देखते हैं, 18। तो अब हम इसे दोस्तों स्टैंड बाय से रिलीज करते हैं। तो स्टैंड बाय से रिलीज करते हैं, इसके वोल्टेज चेक करेंगे। मैंने यहाँ पर बैक लाइट पे लगा रखा है। ठीक है, 53 आ रही है। ठीक है, 62 यानी कि 52 तक चली जा रही है, 53 52। तो यानी कि हमारी जो वोल्टेज है ना, वो बोर्ड तो अच्छे सही तरीके से बना रहा है, पर जो वोल्टेज है वो हमारे दोस्तों यानी कि बैक लाइट हमारी कमज़ोर हो चुकी है। उस वजह से दोस्तों दिक्कत आ रही है। ठीक है, बैक लाइट की वजह से। तो हमारे दोस्तों इसमें भी बैक लाइट का प्रॉब्लम है, जो कि दोस्तों ये ऑन ऑफ प्रॉब्लम हो रही है। तो अभी मैं आपको ये सामने पहले बैक लाइट लाता हूँ, फिर इसमें मैं आपको डाल के दिखाऊंगा बैक लाइट। ठीक है, तो दोस्तों बैक लाइट की तो मैंने प्रॉब्लम दिखाई दी थी, पर एक बार फिर से मैं आपको वैसे मीटर से चेक करके दिखा देता हूँ, क्योंकि बैक लाइट मीटर ये है हमारे पास। तो बैक लाइट मीटर से हमें कैसे चेक करनी है वो मैंने आपको वैसे पहले भी बता रखा है। तो दोबारा से मैं आपको यहाँ पर दिखा भी देता हूँ। ठीक है, इसमें वही है, प्लस माइनस की वोल्टेज रहती है और हमें चेक करना होता है उससे। तो दोस्तों मैं मल्टीमीटर चला लिया है, यानी कि इसके बैक लाइट का मीटर, सॉरी। ठीक है, बैक लाइट मीटर जो होता है, तो प्लस पे प्लस लगाएंगे, माइनस पे माइनस लगाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, वैसे तो बैक लाइट यहाँ पर जल चुकी है। 65 भी दिखा रहा है, 67, पर बहुत मंदी चल रही है। ठीक है, यहाँ पर अभी मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी वोल्टेज। तो यहाँ पर आप इसकी वोल्टेज देख लो। ठीक है, यहाँ पर जल भी चुकी है बैक लाइट। वो जल क्यों रही है, क्योंकि हमारे दोस्तों सीरीज में ना एक आध बल्ब जो है वो ख़राब हो चुका है, यानी कि बैक लाइट का। तो इस वजह से दोस्तों ये बहुत कम रोशनी दे रही है, और इसी वजह से दोस्तों वोल्टेज जो ड्रॉप हो रही है ना, ये वही कारण है कि ऑन ऑफ प्रॉब्लम। ठीक है, बैक लाइट की दिक्कत है। तो बैक लाइट के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले तो हमें दोस्तों ये स्पीकर का जो है ना, यहाँ ये नीचे का ये खोलना होगा पैनल साइड से। फिर इसके जितने भी पेच हैं यहाँ पर खोलने होंगे, क्योंकि मैंने बैक लाइट दिखा ही रखा है आपको लगाने का तरीका, और फिर भी मैं इसे खोल कर आपको दिखाता हूँ। ठीक है, पूरे यहाँ पर बैक लाइट डाल दी है, जो कि मैंने अभी आपको इसमें दिखाई थी 32 इंच की एलईडी में। इसमें क्या करना है, आपको 3 एलईडी लेनी है और 3 वोल्ट की लेनी है। ठीक है, और ये हमारे दोस्तों ये है हमारी 7 बल्ब की। ठीक है, 7 बल्ब कैसे, 1 2 3 4 5 और 6 और एक 7। ठीक है, 7 बल्ब की 3 एलईडी लेनी है बैक लाइट, और 3 वोल्ट की लेनी है। एक बल्ब 3 वोल्ट का होना चाहिए। तो मैंने इसके कैसे कनेक्शन किए हैं आप देख सकते हैं। जो मेन वायर है, यानी कि सीरीज में मैंने कनेक्शन किए हैं, और अभी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ इसके फोकस करके। ठीक है, प्लस और इधर माइनस है, फिर इसका माइनस इसके प्लस के साथ, और इसका प्लस इस माइनस के साथ। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर कनेक्शन कर दिए हैं। इसे बोलते हैं सीरीज, और सीरीज के बाद मैं आपको एक बार चला के दिखा देता हूँ। ठीक है, मैंने लगा दिया है तार, और यहाँ पर दोस्तों रेड इंडिकेटर आ चुका है। अभी वहाँ से स्टैंड बाय रिलीज करते हैं।
जैसे स्टैंड बाय रिलीज होता है तो उसके साथ के साथ यहाँ पर हमारी लाइट जल जाएगी, यानी कि बैक लाइट। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर बिल्कुल अच्छे तरीके से लाइट जल चुकी है। तो हमारी एलईडी जो है बिल्कुल ठीक हो चुकी है। ये बैक लाइट की दिक्कत थी जो बार बार आ रही थी और चली जा रही थी, ठीक है, लाइट। तो अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।